जंगल में रीना नाम की एक गाएं एक सफेश शेर को पाल रही थी, वो उसका खयाल अपने बेटे की तरह रख रही थी, रीना सफेश शेर को अपने बुढ़ाबे का सहारा देखना चाहती थी, इसलिए वो सफेश शेर को बहुत लगन से पालती है, रीना उसका नाम वीरू रखती है वहीं पास की जंगल में रूद्र नाम का एक शेर भी रहता था जो की हर रोज मुची पहाड़ी से बस एक ही बात बोलता था जंगल की कुछ जानवर रूद्र शेर को पागन समझ कर उस पर हसते थे और कुछ जानवर महराजा रूद्र की ये हालत देख बहुत दुखी होते थे आगें कौन था रूद्र का बेटा और क्या हुआ था उसके साथ चलिए जानते हैं कुछ वर्ष्यों पहले रूद्र अपने बेटे बगीरा और अपने